हाई कोर्ट मुख्य परीक्षा हिंदी टाइपिंग डिक्टेशन स्टार्ट। मध्य प्रदेश 1.5 दशक पूर्व बीमारू राज्यों की श्रेणी में गिना जाता था। पूर्णविराम। विकास दर तो कुछ वर्षों में नकारात्मक भी रही थी और हमेशा देश की औसत विकास दर से कहीं नीचे होती थी। पूर्णविराम। आज मध्य प्रदेश देश के अग्रणी राज्यों में सम्मिलित है और विकास दर पिछले 1 दशक से 2 अंकों के करीब रही है। पूर्णविराम। कृषि विकास दर तो 18 से 20% तक प्रतिवर्ष रही है। पूर्णविराम। प्रदेश का बजट 2 लाख करोड़ रुपए पार कर चुका है और प्रति व्यक्ति आय में अभूतपूर्व वृद्धि हुई है। पूर्णविराम। राज्य की सरकार के सुशासन तथा बेहतर वित्तीय प्रबंधन का नतीजा है कि लगातार मध्य प्रदेश की विकास दर देश की औसत विकास दर से अधिक है। पूर्णविराम। यह आवश्यक है कि विकास दर न केवल अधिक रहे बल्कि वह समावेशी भी हो और गरीबों की भी उतनी ही भागीदारी हो जितनी बड़े लोगों की हो। पूर्णविराम। राज्य की समावेशी विकास नीति को ध्यान में रखते हुए शासन ने गरीबों के लिए रोटी कपड़ा मकान पढ़ाई दवाई और रोजगार इन सब के लिए महत्वाकांक्षी योजनाएं चलाई हैं। पूर्णविराम। दीनदयाल गरीब कल्याण वर्ष मनाते हुए राज्य सरकार ने प्रदेश के हर गरीब तक पहुंचने का प्रयास किया है। पूर्णविराम। मुख्यमंत्री अन्नपूर्णा योजना अंतर्गत जहां प्रदेश में 5,50,00,000 से अधिक जनसंख्या तक ₹1 प्रति किलो अनाज पहुंचाया गया है, वहीं शहरों में दीनदयाल रसोई के माध्यम से गरीबों को ₹5 में भोजन उपलब्ध करवाया जा रहा है। पूर्णविराम। प्रत्येक गरीब को छत मिले, इसके लिए प्रदेश सरकार ने कानून बनाकर इसे सुनिश्चित करने का
बीड़ा उठाया है पूर्ण विराम। ग्रामीण क्षेत्रों में शासकीय भूमि पर रहने वाले 27 लाख ग्रामीणों को अभी तक भू अधिकार पत्र दिए गए हैं पूर्ण विराम। सभी पात्र बेघर परिवारों को आवास के लिए भूखंड उपलब्ध हो जाएं। इस उद्देश्य से आज से पूरे प्रदेश में भूखंड अधिकार अभियान शुरू किया जा रहा है पूर्ण विराम। ग्रामीण क्षेत्रों में प्रधानमंत्री आवास योजना सहित विभिन्न योजनाओं में 17,50,000 रुपए से अधिक आवास बने हैं और अगले साल तक 15 लाख आवास बनाए जाएंगे, वहीं शहरी क्षेत्रों में इस वर्ष के अंत तक 5 लाख आवास तथा वर्ष 2022 तक 10 लाख आवासीय इकाइयां बनाने का लक्ष्य है पूर्ण विराम। गरीब महिलाओं को धुआं रहित रसोई घर मिलें जिससे उनका स्वास्थ्य बेहतर हो और वे अपने परिवार और बच्चों के लिए बेहतर समय निकाल सकें। इस हेतु माननीय प्रधानमंत्री जी ने उज्ज्वला योजना की शुरुआत की है पूर्ण विराम। यह हर्ष का विषय है कि प्रदेश में योजना के तहत लगभग 31 लाख परिवारों को निःशुल्क गैस कनेक्शन उपलब्ध कराए गए हैं पूर्ण विराम। आगामी 1 वर्ष में 30 लाख परिवारों को निःशुल्क गैस कनेक्शन दिए जाएंगे पूर्ण विराम। पैरा निःशक्त जन वृद्ध जन निराश्रितों कन्याओं एवं विधवा परित्यक्ताओं के लिए अनेक जन कल्याणकारी कार्यक्रम संचालित किए जा रहे हैं पूर्ण विराम। सिंगल क्लिक से 36 लाख पेंशनरों के खातों में प्रति माह एक तारीख को 116 करोड़ रुपए की वृद्धावस्था पेंशन दी जा रही है पूर्ण विराम। किसी भी महिला के विधवा होने पर जो विपत्ति उस पर आती है उससे तात्कालिक रूप से निपटने के लिए पेंशन योजना के लाभ में गरीबी रेखा का बंधन हटाने का निर्णय सरकार ले रही है पूर्ण विराम। केवल उन्हीं को इसकी पात्रता नहीं होगी जो
शासकीय कर्मचारी हैं या स्वयं आयकर दाता हैं, पूर्ण विराम। दिव्यांगों के कल्याण के लिए सरकार कटिबद्ध है, पूर्ण विराम। नौकरियों में आरक्षण, कौमा, पेंशन योजना का लाभ, कौमा, छात्रवृत्ति जैसी अनेक सहायता, दिव्यांगजनों को उपलब्ध कराई जाती हैं, पूर्ण विराम। इस वर्ष करीब 1,67,000 दिव्यांगों को यूनिक कार्ड जारी किए गए हैं, कौमा, जो देश में सर्वाधिक हैं, पूर्ण विराम। स्टॉप।